ये वही परिंदा है जिसे अल्लाह ने अब्राहा की हाथियों वाली फौज को तबाह करने के लिए भेजा था। अबाबील दिखने में छोटा पर ताकत में बेमिसाल। ये परिंदा बिना रुके 14,000 किलोमीटर तक उड़ सकता है और लगातार 10 महीने तक जमीन पर बिना उतरे आसमान में ही रहता है। यही नहीं, अबाबील उड़ते उड़ते हवा में ही सो भी सकता है और 65 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ता है। इसकी जिंदगी 3 से लेकर 20 साल तक की होती है और ये हवा में ही शिकार कर खाना खा लेता है। उड़ान भरते ही ये परिंदा रुकता नहीं, बस उड़ता ही चला जाता है। अबाबील सच में कुदरत का एक करिश्मा है, छोटा सा योद्धा, आसमान का बादशाह।